जानवरों के कारनामे देखने के लिए तैयार हो जाओ। नंबर 5। अरे भाई आलाम आलाम से चलते हैं, आलाम आलाम से पालते चलेंगे। नंबर 4। और बताओ भाई साहब, घर में सब बढ़िया? ओए ओए सुन नहीं रहा क्या? ओए तेरी तो साली। नंबर 3। अब इस चूहे को देखो जो कैसे बिल्ली के सामने मरने का नाटक कर रहा है। चलगी क्या भाई, चलगी क्या? अरे बताना भाई, यही अभी तक कर रहे यार, किस्मत ही खराब है। नंबर 2। अब ये कुत्ता यहाँ सो रहा होता है पर बिल्ली को बर्दाश्त नहीं होता। उठ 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 उठ, पानी भर के ला, जा पानी भर के ला। नंबर 1। अभी ये बिल्ली डस्टबिन पे बैठी होती है। वो भाई बिल्ली को उड़ा दिया।